नमस्कार। आज मैं जो कविता सुनाने जा रहा हूं उसका शीर्षक है सद्भावना रंगों की। हर साल हम स्वतंत्रता दिवस शान से मनाते हैं और देश के प्रति सद्भावना का राग दोहराते हैं। रंग बिरंगी पोशाकों में बच्चे देशभक्ति गीत गाते हैं और अपने प्यारे तिरंगे को शान से हवा में लहराते हैं। मगर क्या आपने कभी तिरंगे के रंगों को बात करते सुना है? सोचा है कि झूठे अहंकार में उन्होंने कितना गलत रास्ता चुना है? मैंने सुना है उन्हें बात करते हुए या यूं कहिए बच्चों की तरह झगड़ते हुए। उस दिन जब हवा के झोंके से तिरंगा फरफरा रहा था, यूं लगा कि उसका हर रंग कुछ यूं बुदबुदा रहा था। रंग केसरी बोला मैं इस देश की जान हूं। रंग केसरी बोला मैं इस देश की जान हूं। हिंदुओं का गौरव हूं, मंदिरों की शान हूं। मुझमें सुहागन के सिंदूर का सम्मान है, तभी तो तिरंगे में मेरा शीर्ष स्थान है। तब हरा रंग तुनक के बोला, अरे मेरी कैफियत को तू कहां जान पाया है? इस सरजमी के हर कोने में मेरी हरियाली का तो साया है। मस्जिदों और मजारों में मेरा ही रंग तो छाया है, इसीलिए तिरंगे में ही नहीं हुकूमत में भी मैंने अपना अलग स्थान बनाया। रंग नीला दोनों की बातें सुन रहा था, एक दूसरे की लड़ाई में अपना ताना बाना बुन रहा था। रंग नीला दोनों की बातें सुन रहा था और इस लड़ाई में अपना ताना बाना बुन रहा था। बोला, अरे हुकूमत की क्या बात करते हो भाई, तिरंगे के मध्य में है मैंने जगह बनाई। मेरे ही रंग से बनी है नीली शाही, तभी तो देश के संविधान की रचना हो पाई। तभी मैंने देखा एक पादरी चर्च से प्रार्थना करके आ रहा था। पोशाक से सफेद उजला प्रकाश छा रहा था। रंगों की नोकझोंक सुनकर वो मेरे पास आके रुक गया और तिरंगे की शान में अदब से झुक गया। फिर बोला, अरे नादानों अपने अस्तित्व को लेकर इतना क्यों अकड़ते हो? अपनी ही धरती पर अपनों से क्यों झगड़ते हो? भाई केसरी, तुम जो अपने पे इतना गुमान करते हो, कभी कभी तो बसंती चोले का भी अपमान करते हो। अरे तुम्हारे रंग से तो लोग शिवाजी को याद करते हैं और इसी रंग की आड़ में तुम लोगों की जिंदगियां बर्बाद करते हो। अरे एक बार हरे में समाकर तो देखो, उनकी खुशियों में अपना रंग मिलाकर तो देखो। तब देखना शीरखुरमे में केशर सी झलक आएगी और लखनवी जर्दे में तुम्हारी खुशबू समा जाएगी। हरे मियां, तुमसे भी मुझे शिकायत है, अपने ही देश में अपने को अलग रखने की बुरी आदत है। अरे तुम तो नाम में ही हरी छुपा रखते हो, तो इस देश को अपना कहने से क्यों डरते हो? मैं जानता हूं कि तुम में भी देश प्रेम की भावनाएं हैं, प्यार है दूसरे मजहबों से और तुम्हारी शुभकामनाएं हैं। तभी तो चुपके से हिना बनके दुल्हन की हथेली पे सच जाते हो। और मन ही मन मुस्कुरा कर दूसरे दिन केसरी रंग में बदल जाते हो। अब नीले की बारी थी और उसे भी नसीहत देने की तैयारी थी। आप जनाब चक्र के चक्कर में क्यों फंसे हैं? ऊंच नीच के इस बहकावे में क्यों धसे हैं? चक्र अशोक का है पर उसमें 24 तीर्थंकर भी तो साथ हैं। मान है गुरुदेव की नीली पगड़ी का और गुरबानी का आशीर्वाद है। एक बार वर्ण भेद के भंवर से बाहर आके तो देखो, ये जमाना तुम्हारा है, गले लगाकर तो देखो। अरे समंदर से आसमां तक रंग नीला ही छाया है, जरा मोम की लौ से दिए की जोत जलाकर तो देखो। वो आगे बोला कि याद रखो, तुम्हारे रंगों में बड़ी ताकत छुपी है। आज सारे विश्व की निगाहें तुम पर ही टिकी हैं, क्योंकि अलग होकर भी तुम्हारी अलग संस्कृति है, अपने संस्कार हैं। गौरवपूर्ण इतिहास है, भाषा का भंडार है और बुद्धि अपार है। इतना कुछ होकर भी झूठे अभिमान में एक दूसरे को झटक रहे हैं।
इतना कुछ पास होकर भी झूठे अभिमान में एक दूसरे को झटक रहे हो, व्यर्थ झगड़ों में शक्ति बर्बाद करके अलग अलग रास्तों पे भटक रहे हो, आज अगर एक हो जाओ, आज अगर एक हो जाओ तो विश्व पर राज कर सकते हो, समा के एक दूसरे के रंगों में तिरंगे पे नाच कर सकते हो। अब भी वक्त है पहचान अलग रखकर भी एक दूसरे में हाथ मिलाओ, अब भी वक्त है पहचान अलग रखकर भी एक दूसरे से हाथ मिलाओ और राष्ट्रीय एकता का ऐसा चक्र भी बनाओ कि दुश्मन भी कभी उसे भेद ना पाए और मजबूत रिश्तों की दीवारों को छेद ना पाए। तब मैं जाकर सूरज में समा जाऊंगा और सात घोड़ों पर सवार होकर फिर वापस आऊंगा, क्योंकि तब तुम्हारे रंगों में सारा विश्व समा जाएगा और सतरंगी इंद्रधनुष बनकर सद्भावना का नया प्रकाश फैलाएगा सद्भावना का नया प्रकाश फैलाएगा।